यह है KTM की सबसे पावरफुल बाइक KTM सुपर ड्यूक R और यह है यामाहा की सबसे पावरफुल बाइक यामाहा R1M जो अपने पावर के दाम पर कई सारे सुपर बाइकों को बीट करके रखा है। वैसे KTM सुपर ड्यूक R भी ऐसे वैसे बाइक नहीं है जिसे आप हल्के में ले रहे हो, ये भी बहुत ही खतरनाक बाइक है। लेकिन क्या होगा जब इन दोनों बाइकों के बीच एग्जॉस्ट साउंड पावर में टक्कर करा दिया जाए, तो आपको क्या लगता है इन दोनों में से किसका साउंड सबसे खतरनाक होगा? चलो फिर आज देख ही लेते हैं कि कौन किसका बाप है। लेकिन उससे पहले अगर आप भी KTM सुपर ड्यूक R को जीतना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके फायर वाली इमोजी भेजो, और अगर आप यामाहा R1M को जीतना चाहते हो तो वीडियो को एक लाइक करके ये वाली इमोजी भेजो। तो चलो सबसे पहले KTM सुपर ड्यूक R का साउंड पावर देख लेते हैं। चलो अब यामाहा R1M का भी साउंड पावर देख ही लेते हैं।